लोग गायब हो जाएंगे जब भी मैं छींक मारूंगी या फिर ब्लिंक करूंगी। वैसे भी लोग मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है, इसीलिए ब्लिंक, क्योंकि ब्लिंक करने से लोग जल्दी गायब होंगे। चलो देखते हैं और कितने लोग बाकी हैं। क्या 20,000? लगता है छोटे से शहर में काफी लोग रहते हैं। मुझे जल्दी जल्दी ब्लिंक करना होगा ताकि ये लोग जल्दी से गायब हो जाएं। क्लास, क्या तुम लोगों ने वो रूमर सुना कि लोग गायब हो रहे हैं? सर, ये रूमर फेक भी तो हो सकता है। नहीं, ऐसी बात नहीं है, मेरे खुद घर के सारे लोग गायब हो गए हैं। हाँ, मेरे भी पड़ोस के लोग गायब हो गए। हाँ, मैंने भी सुना है। हाँ, तुमने सही बोला। ओके क्लास, अब एक एक करके सारे लोग बोर्ड के सामने आएंगे और ब्लिंक करेंगे, और जिसके भी ब्लिंक करने से कोई भी गायब होगा हमें पता चल जाएगा कि इन सब के पीछे उसी का हाथ है। हाँ, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। ओके, तुम जाओ। नेक्स्ट रिंकी, अब चलो ब्लिंक करो। अगर मैंने ब्लिंक किया और यहाँ पे कोई भी गायब होगा तो सबको पता चल जाएगा इन सब के पीछे मेरा हाथ है। क्या करूँ क्या करूँ? रिंकी, सुना नहीं? मैंने बोला ब्लिंक करो। सर, कैन आई गो टू वॉशरूम? मैं जल्दी आ जाऊंगी। ठीक है, जाओ। ओके, अब मैं जल्दी जल्दी ब्लिंक करती हूँ ताकि पूरी क्लास गायब हो जाए। हाँ। 1 महीने बाद। अरे यार, अकेले रहना तो बहुत ही ज्यादा बोरिंग है। अकेले खाओ, अकेले सो। क्या अभी भी 3 लोग और बाकी हैं? यही है वो, पकड़ो।